हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सभी? आई होप कि आप सभी अपने अपने घरों में सेफ होंगे और स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए आप सब कैसे हैं। और आज का जो चैलेंज है वो है नोज़ ब्लोइंग का चैलेंज, जो मैंने पहले भी एक बार किया है, बट फिर भी रिक्वेस्ट आती रहती है कि प्लीज़ आप नोज़ ब्लोइंग का चैलेंज कीजिए, आप नोज़ ब्लोइंग का चैलेंज कीजिए। तो मैंने सोचा कि चलो आज मैं ये चैलेंज कर लेती हूँ। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। और प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा गाइस। अगर आप स्किप करके देखते हो ना तो वीडियो की रैंकिंग ख़राब हो जाती है, तो बहुत मेहनत लगती है चैलेंज करने में। तो प्लीज़ फुल वॉच किया कीजिए, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं होती है वैसे भी चैलेंज की। तो चलिए फिर आज का हम चैलेंज स्टार्ट करते हैं। पहले मैं हाथ से करूंगी, उसके बाद मैं टिश्यू पेपर से करूंगी और उसके बाद फिर मैं हैंकी से करूंगी। और म्यूजिक भी नहीं लगाऊंगी, उन्होंने विदाउट म्यूजिक बोला है लगाने के लिए, ओरिजिनल साउंड में। जिसका भी ये चैलेंज मतलब मैं कर रही हूँ, जिसकी भी रिक्वेस्ट पूरी। करूंगी मैं टिश्यू के साथ। अभी मुझे कोल्ड ही नहीं हुआ है तो ये हो गया टिश्यू के साथ। करेंगे हम हैंकी के साथ। फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का छोटा सा चैलेंज। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना है कि चैलेंज कैसा लगा। और अगर आपकी कोई और रिक्वेस्ट हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं उसको पूरा करने की कोशिश ज़रूर करूँगी जो पॉसिबल होगी। तो चलिए फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, सी यू, स्टे होम, स्टे सेफ फ्रेंड्स।